स्टॉप हिकअप्स यानी हिचकी। ऐसे देखना कभी कभी हमें पब्लिक प्लेसेस में हिचकी आने लगती है। बहुत अजीब फील होता है, isn't it? इतने सारे लोगों के बीच में हिचकी लेना। उस समय हम हमारे पेरेंट्स के द्वारा बताए गए कॉमन समाधानों का प्रयोग करते हैं, जैसे पानी पीना और वो सब। पर कई बार पानी पीने से भी हिचकी बंद नहीं होती, तब आपको बहुत गुस्सा आता होगा। पर एक ट्रिक है जिससे आप अपनी हिचकी को बंद कर सकते हो। आपके दोनों आंखों के बीच में जो थर्ड आई है, थर्ड आई मतलब आपकी तीसरी आंख, उस जगह पर अपने अंगूठे से प्रेस करो। 5-10 बार करने के बाद आपकी हिचकी पूरी तरह से बंद हो जाएगी।